आपको देखो देखो बाप रे वाओ माय डियर फैमिली। तो आज आउ गोटे नुआ वीडियो रे आपको वेलकम करुच्ची मो चैनल को। तो आज आपण मैंने देखा पाए नुआ वीडियो गोटे मो चैनल रे। तो आपण मैंने को एति कहूँ जे वीडियो को लास्ट पर्यंत देखो और लास्ट रे कौन हो कौन नहीं देखो बहुत भल लगे वीडियो टू। तो वीडियो चलो स्टार्ट करवा। आज ये ब्लॉग मस्ट ब्लॉग लगे आपण मानक। तो चलो वीडियो स्टार्ट करो। लेट्स स्टार्ट। हेलो भाई मैंने देखो कपिलाश लोकेशन देखो। कपिलाश लोकेशन यहाँ आम जाऊँ पाहाच पाहाचर टोटाल सीन आपको देखी। कैमेरा हल्ब क्वालिटी भल आसो ना कैमेरा नहीं मोबाइल शूट कर। बहुत सुंदर देखा आ लोकेशन मस्त लगे देखो। मुझे देखो आपको देखो क्लियर रेकर्डिंग कर मोबाइल में रेकर्डिंग कर फोन जहाँ भी हल्ब देखो। तथापि देखो किसी पिला आस फोटो भी उठाऊ लोकेशन भल अच्छे ना फोटो उठाइबा। ये लोकेशन भी देखो केमती लगुच मस्त लगुच। देखो बारबांकर लोकेशन देखो केमती लगुच। तो आमको ऊपर भी जावाई परमिशन दौना कहीं लॉकडाउन जो ऊपर को छाड़ूना फिर भी आम ये चेष्टा कर से ऊपर छाड़ा दौना क्या भी दौना आम बहुत रिक्वेस्ट करके आसी जाए ऊपर जाए ये जाए बट ऊपर जाए आम परमिशन नहीं। ऊपर बस आगे भल लगी लोकेशन भल देखा मिल था। एतिक मुझे देखी दूसरे चलते पुणी चिड़ियाखाना जाइना देखा। चिड़ियाखाना में किसी जीवजंतु भी अच्छा आपको टोटाल देखी सब किसी यहीटा ऊपर को आमको जावाई परमिशन ना। देखिए केते माकड़ अच्छा बहुत माकड़ अच्छा बहुत बड़ पहाड़ पहाड़ ऊपर को जाता परमिशन ना। ठीक अच्छे चलो मुझे चिड़ियाखाना बुले देखिए सांगना देखो कि माकड़ माकड़ देखो माकड़ माकड़ पाक गले मारी पके चट कर खाली मारे ना पाक मुझे जाऊनी जूम करके देखो देखो कि बाप रे देखनी कमी माड़ लगुन देखिए। ये माकड़ टी देखु लॉकडाउन जो एम खाया भी ठीक से मिलूनी। आम डरिकिना भी किसी आनी देवाई काले कामुड़ी पकेबी कि आमको देखो माँ छुआ के बस हुकुणी बस। कैमेरा जूम कर देखो टिके मोबाइल हलुची जहाँ पे देखो आ जड़े आसिले ये खाली उकुणी बछा बुझे होती किसी कम ना खाली उकुणी बछा बुझे हे पाखक गले चटगणी खाली माड़ बाज एत दूर मुझे देखो जूम कर देखो सी तार एपटे बस सी क्या किसी कहूनी दिज बछा बुझाऊन उकुणी एकुटिया से तार बछा बुझाऊन। तो चलते चिड़ियाखाना जावा ओभर होगा कपिलाश उपरटा आउ कि भल जिन मिले मैं आपको देखी। देखो कपिलाश डियर पार्क गेटा यहाँ ये एंट्री करिया फास्ट। हेलो फ्रेंड देखो मैं चिड़ियाखाना आसी पहुँची तार फास्ट लोकेशन देखो एमती किसी अच्छी
पूरा बगीचा टाइप अच्छी पूरा बगीचा अच्छी बहुत सुंदर लगुच देखा देखो के सुंदर लगुच चलते भितर जावा भितर कौन देखी बहुत किसी अच्छी देखा चिड़ियाखाना तो आपण मैंने वीडियो को लास्ट पर्यटन देखु लास्ट बहुत किसी इंटरेस्टेड अच्छी वीडियो देखी चलते ये किसी लिखा है नियम कानून विषय यार लोकेशन देखो चलते भितर जा देखो फ्रेंड चिड़ियाखानार भर कौन अच्छी देखा पड़ो यहाँ अच्छी अजगर साप अच्छी जन आगपटे था मुझे पछपटे आई आगपटे जा देखा चलते आउ गए देखा से जगह कौन अच्छी चलते देखा चलते पाखु जाए देखा देखो ये जिनसा कौन देखो ये जिनसा कौन ये कौन सिलु कौन कईंच केड़े बड़ कईंचटे बहुत बड़ साइज कईंचटा फ्रेंड मैंने देखु ये जिनसटी कौन मुझे जानी देखते कते विचित्र वाव ये जिनसटी कौन देखो बहुत बड़ पक्षीटा डर लगुच देखले ये मैंने देखु केड़े बड़ अजगर ये अच्छी बहुत बड़ अजगरटा अच्छी देखो अजगर साप देखो अजगरटा ये किसी लिखाई साल न लगे देखो ये दुटा कुकुड़ा रखिंट जहाँकि आहार अजगर आहार खायापी देखो सी कुंदरी भी गोटे बड़ अजगरटे अच्छी ये देखो देखो सांग मैंने यहाँ हूँ अजगर बहुत बड़ अजगरटा पाखु जाए देखो देखो शोई पूरा अजगर तुम जाली भर रखाई देखने डर लगुच बहुत बड़ चलते आउ कौन देखा बहुत किसी अच्छी या भितर देखो सांग ना या भितर कुंभीर रोचे बट आम तो ए देखी पाने कुंभीर को अच्छी कुंभीर कितु भितर थी गोटे शोथ मैंने देखो या भितर भालू ही रोचे तो भालू कड़े गला भालू ना ये तो से घर भितर थपारे से भितर थपारे भितर तो आम जापरियानी आम दूर देखिए हाँ सांग मैंने देखु ये हरिण रुहती बट हरिण कहीं गोटे मुझे देखा पाऊनी लॉकडाउन कड़े पलैसे बोधे हाँ कहलु लॉकडाउन ना कि देखो गोटे भी हरिण ना ये कि हरिण रुहती देखो अंदाज किसी एमती देखा जाऊँ देखो बहुत सुंदर लगुच एंड है आसिक ये सैला ये आम पुणी घर को रिटर्न करूँ देखो देखिए देखो घास खाऊ माकड़ जूम कर देखा आपन को ठीक अच्छे ये बेस समय रही कम दब पलैया बगीचार लोकेशन फुल मस्त लगुच देखिए तो बहुत सुंदर भी लगुच तो बगीचा तो भल कि देखो मुझे देखा बहुत लोक भी आसान देखा देखो बहुत लोक भी आसान देखा बट एवं बेसी लोक आसना अल्प आस लॉकडाउन जो आसना बहुत बट आसवे किसी दिन आसी कपिलास खोलीज ना तेज आसीजे समस्त देखो
से जगह हूँ कपिलास देखो से उपरको आम जाइए बट छाड़े आमको परमिशन ना जावाई ठीक अच्छे चलतु ठीक है सांग आम घर को बैक करुचु आज वीडियो एति मु घर जाकि आप सहित कथा हो बट आज बुलाबुली एति बहुत बढ़िया जगह आपण मानक बुलेली ओडिशार ढेंकानाल जिलार अवशिष्ट ये जहाँ कहते चिड़ियाखाना तो चिड़ियाखाना ऑफिस यहाँ ये टिकट काउंटर टिकट काटिकी भितर को आसवे तो चलते मु घर जाकि आप सहित कथा हो हेलो माय डियर फैमिली तो आशा करुँची भिडियोटी आज आपण बहुत भल लगी कारण आज बहुत कष्ट जाइली कपिलास उपरको जाइली 12 बांक पर्यटन जाइली तो से भिडियोटा बनैली जस्ट टिके बनैली तापर आमर चिड़ियाखाना खोली जाइला अनलक होता चिड़ियाखाना तो चिड़ियाखाना भितर भी किछिटा वीडियो करके आपण मानक मु देखई तो आपण माने ए वीडियो को जदि आपण मानक बहुत भल लगुच तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब करंतु जहाँ फल मु जहाँ भी वीडियो अपलोड करी सर्वप्रथम आपण माने देखिपारे तो प्लीज़ जो भाई माने मो वीडियो देखुं ना तो भाई मानक मोर एतिके रिक्वेस्ट दे मो चैनल टाको टिके सब्सक्राइब करंतु जहाँ को मो नुआ चैनल गोटे नुआ वीडियो किसी करी मु आपण मानक देखौछि तो से फल प्लीज़ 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 आपण माने टिके मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं लाइक करंतु एवं शेयर करंतु वीडियो भल लगे कमेंट भी जनातु को पार्ट भल लगे कोटा भल लगलानी तो प्लीज़ जोटा जदि मिस्टेक थबो सेति सॉरी माफ करेंगे तो फास्ट वीडियो रे मु हिंदी रे वीडियो करी तो भाई मैंने सत कह गले मत एत भल हिंदी आसेनी देन जी आसला मुझे तो फिर भी को भाई मानक भल लग नाला हिंदी भाषाटा मोर हिंदी मु तो जानी टिके कहीदेली फिर भी भल लग नाला तो से सॉरी तो प्लीज़ वीडियो को एमती सपोर्ट दो था आपण मानकर भल पाया ही मो बहुत बड़ा जिनस तो प्लीज़ आपण मैंने ए वीडियो को फुल पर्यटन देखिले यहाँ मोर धन्यवाद रही नमस्कार।